समस्त देशवासियों को मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, भारत पाक के बीच युद्ध की संभावना को देखते हुए हम समस्त देशवासियों का ये नैतिक कर्तव्य है कि हम देश की सुरक्षा के लिए तन मन धन से सहयोग करें, देश की सुरक्षा और अखंडता में अपनी अहम भूमिका निभाएं। दोस्तों, देश की सुरक्षा के लिए मैंने एक मॉक ड्रिल वीडियो बनाया है जिसका उद्देश्य आमजन को आपातकाल स्थिति में सतर्क रहने के लिए संदेश दिया गया है। वीडियो को देखें और देश की सुरक्षा में अपनी अहम भूमिका निभाएं। धन्यवाद। अब आप देखेंगे कि आपातकाल स्थिति से बचने के लिए विद्यार्थियों द्वारा मॉक ड्रिल की गई है।